हेलो दोस्तों, आज करते हैं गुड़हल के फूल पे बात, जिसको कि इंग्लिश में हिबिस्कस बोलते हैं। और वही बहुत सारे लोगों के कमेंट आते हैं कि हमारी फ्लावरिंग नहीं हो रही, या फूल अच्छी तरह खिलता ही नहीं है, या बर्ड्स खिल नहीं पाती, गिर जाती है। तो उसके लिए भाई एक ही उपाय है। आपके पास खटास की कोई भी चीज हो, चाहे वो खट्टा छाछ हो, दही हो, पनीर का निकला हुआ पानी हो, नींबू के छिलकों का पानी हो, या फिटकड़ी का पानी हो, या विनेगर का पानी हो, उसको अच्छे से पानी में मिक्स करके आप अपने पौधों को दें। और थोड़े दिन में ही देखेंगे कि उनपे बर्ड्स बनने लग जाएंगी और अच्छे से आपके फूल भी खिलेंगे। और मैंने भी दोस्तों यही ट्रिक इस पौधे पे की थी, आप भी